कोरोना वायरस महामारी संक्रमण से बचाव के लिए कुछ चिकित्सक अपने क्षेत्रों में सर्दी, खांसी, जुकाम और बुखार का इलाज कर रहे हैं। शुक्रवार को गुर्जर धरती बैरवा बस्ती में डॉक्टर नेहा भाटी ने करीब 150 मरीजों को सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार के मरीजों का इलाज किया और उन्हें दवाई भी उपलब्ध कराई। साथ ही डॉक्टर नेहा ने मास्क भी वितरित किए। ये अपना अलवा गेट के पीछे वाला जो हिस्सा है बावड़ी पाड़ा कहलाता है। ये गुर्जर धरती है, बैरवा बस्ती है। यहाँ पे मतलब मैं लोगों की जांच करके उनको सर्दी खांसी जो है मैं उनको यहीं पे करवा रही, उनके ट्रीटमेंट यहीं कर रही हूँ ताकि वो जाकर ताकि वो अस्पताल में जाकर बेकार की भीड़ ना करे, वहाँ के डॉक्टर जो लोग हैं उनको परेशान ना करे। तो मैं जितना हो सकता है मेरे लेवल पे रह के मैं यहाँ के लोगों की जांच करके उनको सर्दी खांसी जो भी है वही दवाई उपलब्ध करवा रही हूँ और साथ ही मैं इनको मास्क भी बांट रही हूँ। कितने मास्क अब तक बांट दिए? कितने मरीज आपने देखे? मरीज तो कम से कम मैंने परसों भी देखे थे, कम से कम 300-400 घर तब कर लिए थे और अभी कम से कम 100-150 घर अभी कर लिए होंगे। तो मास्क कम से कम 400 के आसपास तो बांट चुकी हूँ और अभी भी प्रयास है कि मैं और भी लोगों को बांट सकूँ। जैसे कि हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा था कि हमें जो जो कोरोना वायरस हमारे जो फैला हुआ है विश्व भर में, उसको फैलने से रोकने के लिए जो उन्होंने बोला है कि अपने घर घर में रहिए, बाहर ना निकले, तो बस उसी उद्देश्य को लेकर मैं एक मानव सेना ये इसको जागरूक करने के लिए लोगों को ये सब उनके बीच में जाकर बता रही हूँ कि अपने अपने घर में रहिए, बेकार की भीड़ ना करें, जिसको जो भी जरूरत होगी उनके घर तक पहुँचा दी जाएगी।